प्यारे बच्चों, सत श्री अकाल। मैं कमलजीत सिंह, सरकारी हाई स्कूल मदीर श्री मुक्तसर साहिब। तो बच्चों, अज आप जमात सतवीं विशा समाजिक विज्ञान बारे गलबात करांगे। तो साडा अज पढ़न का विशा अध्याय 10, भारत अते संसार कदों किथे अते ਕਿਵੇਂ। ਸੋ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚਿਓ, ਤੁਸੀਂ 6ਵੀਂ ਜਮਾ ਸ਼੍ਰੇਣੀ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਪੁਰਾਤਨ ਮਾਨਵ ਸੀ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਸੀ ਅਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਇਹ ਇੱਕ ਸੰਗ੍ਰਹਿਕ ਬਣ ਗਿਆ। ਉਸਨੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਫਸਲਾਂ ਉਗਾਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀਆਂ। ਉਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕਬੀਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕਬੀਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਨਪਦ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਨਪਦ ਰਲਣ ਤੇ ਇੱਕ ਮਹਾਜਨਪਦ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕਬੀਲਿਆਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਸਰੂਪ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਹਾਜਨਪਦ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ, ਮਾਨਵ ਨਦੀਆਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰਿਆਂ ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਆਬਾਦੀ ਵਧਣ ਨਾਲ ਅਤੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹੋਰ ਸਾਧਨ ਵਿਕਸਿਤ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਦੀਆਂ ਦੇ ਕਿਨਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਪਿੱਛੇ ਇਹ ਵੀ ਮੰਨਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਨਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਉੱਪਰ ਤੱਕ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਇਸਨੇ ਉਸ ਏਰੀਏ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚਿੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਕ ਭਾਰਤੀ ਉਪ ਮਹਾਂਦੀਪ। ਸੋ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵੱਡਾ ਉਪ ਮਹਾਂਦੀਪ ਸੀ, ਇਸ ਚਿੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਖਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਨਕਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਭੂਗੋਲਿਕ ਇਕਾਈ ਸੀ ਜੋ ਕਿ ਬਾਕੀ ਮਹਾਂਦੀਪਾਂ ਤੋਂ ਵੱਖਰੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚਿਓ, ਭਾਰਤੀ ਉਪ ਮਹਾਂਦੀਪ ਦਾ ਵਰਣਨ ਕਰਨ ਲਈ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਨਾਮ ਰੱਖੇ ਗਏ। ਤਾਂ ਆਓ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ। ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਰਤੀ ਉਪ ਮਹਾਂਦੀਪ ਨੂੰ ਪੂਰਵ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਾਂ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਬੱਚਿਓ? ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਾਂ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੈਦਿਕ ਪੀਰੀਅਡ, ਵੈਦਿਕ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਆਰਿਆਵਰਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ, ਇਸ ਨੂੰ ਵੈਦਿਕ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਆਰਿਆਵਰਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਫੋਟੋ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜੋ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਇਹ ਮਹਾਂਭਾਰਤ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਹਾਂਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ? ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼। ਮਹਾਂਭਾਰਤ ਅਤੇ ਹੋਰ ਪੁਰਾਣਾਂ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਬੱਚਿਓ, ਇਰਾਨੀਆਂ ਦੇ ਆਗਮਨ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹਿੰਦੂ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਰਾਨੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਹਿੰਦੂ ਕਿਹਾ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਕਿ ਯੂਨਾਨੀਆਂ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਇੰਡਸ ਕਿਹਾ। ਤਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਬੱਚਿਓ, ਯੂਨਾਨੀਆਂ ਨੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਸੀ? ਇੰਡਸ। ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਾਈਬਲ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਹੋਡੂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਤੋਂ ਬਾਈਬਲ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਹੋਡੂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ। ਚੀਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਤਾਈ ਚੂ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਸੰਬੋਧਿਤ ਕੀਤਾ। ਚੀਨੀ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ? ਤਾਈ ਚੂ। ਤਾਂ ਹਿਊਨਸਾਂਗ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਪਿੱਛੋਂ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਇੰਟੂ ਕਿਹਾ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ। ਹਿਊਨਸਾਂਗ ਵੇਲੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ? ਇੰਟੂ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚਿੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵਰਤਮਾਨ 6 ਦੇਸ਼ ਸਨ। ਭਾਰਤੀ ਉਪ ਮਹਾਂਦੀਪ ਨੂੰ ਪੂਰਵ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਾਂ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ 6 ਦੇਸ਼ ਸਨ ਜੋ ਕਿ ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਇਸਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹਨ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ, ਨੇਪਾਲ, ਭੂਟਾਨ, ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਭਾਰਤ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੁਹਰਾ ਦਿਆਂ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ,
अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बंगलादेश अते भारत ये तुहानू पिछे दिते चित्र विच भी विखाई दे रहे हैं। तां बच्चो भारती इतिहास का मध्यकालीन युग की समायोजना तां भारती काल नू तीन भागां विच वंडिया गया है। सारे तो पहला प्राचीन युग जो कि बहुत पहला दा युग सी, इस तो बाद दूजा युग जिसनू आपां महा मध्यकालीन युग कहिंदे हां, ते इस तो बाद आधुनिक युग। तां आओ फिर हुण आपां मध्यकालीन युग बारे गल करिए। तां मध्यकालीन युग तां मध्यकालीन युग जो कि 8वीं सदी तो शुरू हुंदा है, तां भारत विच 8वीं सदी तो लैके 18वीं सदी तक दे विचकारले समें नूं मध्यकालीन युग कहा जांदा है। अते इस 8वीं सदी नूं परिवर्तन दी सदी भी मन्या जांदा है। परिवर्तन दी सदी किस तरह? तां देखो इस समें दौरान समाजी, राजनीति, अर्थव्यवस्था, सभ्याचार अते धर्म विच बहुत सारियां तब्दीलियां आईयां, इसे करके इसनू परिवर्तन दा युग भी कहा जांदा है। 18वीं सदी दा भारत दे समें मुगल राज जो के खत्म हो गया सी, जिवें कि तुसी देख रहे हो 18वीं सदी दे भारत विच मुगल राज दा खेरू खेरू होना, ते इस समें अंग्रेजी शक्ति दा भारत विच दाखल होना मध्यकालीन युग दा अंत कहा जांदा है। अंग्रेजी शक्ति दा जदों दाखल होई सी भारत च, ता इस समय मध्यकालीन युग दा अंत होया सी। अपा मध्यकालीन युग नू भी अगों तीन भागां विच वंड सकदे हां। सारियां तो पहला मध्यकालीन युग मुढ़ला, इस तो बाद मध्यकालीन युग अते इस तो बाद उत्तर मध्यकालीन युग। ता बच्चो मुढ़ला मध्यकालीन युग, यह मध्यकालीन युग 18वीं सदी तो 13वीं सदी दे आरंभ तक मन्या गया है। कित्थों तो मन्या गया है? 18वीं सदी तो 13वीं सदी दे आरंभ तक इसनू आपां मुढ़ला मध्यकालीन युग कहिंदे हां। इस तो बाद उत्तर मध्यकालीन युग, यह 13वीं सदी तो 18वीं सदी तक दे समें नूं कहा गया है। उत्तर मध्यकालीन युग कदों तो कदों तक है? 13वीं सदी तो 18वीं सदी तक दे समें तक इस नूं आपां उत्तर मध्यकालीन युग कहिंदे हां। प्रमुख इतिहासक प्रतिवर्तियां भाव रुचियां, तां आओ हुण प्रमुख इतिहासिक प्रतिवर्तियां बारे गल करिए। इस समें दौरान मुसलमानां दे आउण नाल मिश्रत सभ्याचार दा जन्म होया। इस समय हिंदुआं ते मुसलमानां दा काफी आपसी प्रभाव सी। तां बच्चो जदों किसी होर सभ्यता जां कम्यूनिटी दे आपां छूह दे विच आउंदे हां, मेल जोल हुंदा है, तां दोवां सभ्यतावां दा, दोवां धर्मां दा, दो अलग अलग तरह के लोगों का एक दूसरे उपर प्रभाव पैंदा है। जेकर उन्हां दा प्रभाव साडे ते पिया ते साडा प्रभाव भी उन्हां ते पिया, इस चीज ने एक मिश्रत सभ्याचार नूं पैदा किया। सो इसे करके मुसलमानां दे प्रभाव अते साडा उन्हां ते प्रभाव होण कारण एक मिश्रत सभ्याचार का आरंभ होया। इस समय दौरान बहुत सारियां भाषावां खास करके हिंदी ते उर्दू का विकास होया। हिंदी जिवें कि तुहानूं पता ही है साडी राष्ट्री भाषा है, तां इह भाषावां अज वी असीं बोलदे हां। इसे तरह बच्चो मध्यकालीन युग दे विच साडे बहुत सारे समाजिक रीति रिवाजां, रवायतां अते धार्मिक विश्वासां दी उत्पत्ति होई। किस तरह उत्पत्ति होई? कि असीं बहुत होर जाति दे लोकां नाल, होर विरसे दे लोकां नाल, होर थावां दे लोकां दे नाल संबंध दे विच आए, उन्हां दा साडे ते प्रभाव पिया, साडा उन्हां ते प्रभाव पिया, ते साडे विच बहुत सारे होर समाजिक
धार्मिक विचार की उत्पत्ति हुई। इस समय दौरान भारत और संसार विच बहुत आपसी संबंध स्थापित हुए। व्यापार के कारण संसार के वख-वख हिस्सों के लोगों विच आपसी संपर्क पैदा हुआ। उस समय आपसी लेन देन का बहुत ज्यादा वध गया सी। भारत के होर देशों के रीति रिवाजों विचों बहुत सारी समगरी बनाई, जिवें कि आपां पहलां ही गल कर चुके हैं, जदों आपां अपना समान अपनियां वस्तुआं दूसरे लोगों नूं देंगे ते दूसरे इलाकियां दे लोगों तों आपां प्राप्त करांगे तां अपने रहन सहन अपने जीवन शैली अपने सभ्याचार अपने समाज दे विच बहुत ज़्यादा परिवर्तन आना यकीनी है। तो इस तरीके उन्हां लोगों दीआं वस्तुआं समान ते होर चीज़ां दा प्रभाव साडे ते पिया अते असी अपना प्रभाव भी उन्हां लोकां ते छड्या। इसे तरीके बच्चे भगती अते सूफी संतां ने हिंदू धर्म अते इस्लाम धर्म दे मूल सिद्धांतां बारे चंगी सोच उत्पन्न कीती। तां इस तों बाद इस काल दौरान व्यापार अते वाणी दा विकास करन लई विशेष सुधार कीते गए। असी दूसरे लोगों नाल लेन देन अते अपनियां वस्तां दा वेचना जां उत्थों खरीदना साडे लई बहुत एक वसीला बन चुकिया सी। तां प्यारे बच्चों हुण तुसीं सोचदे होवोंगे कि इन्हां चीज़ां बारे जानकारी सानूं कित्थों मिली। तां बच्चे इह इन्हां चीज़ां दी जानकारी दे जिहड़े स्रोत हन उन्हां नूं इतिहासक स्रोत कहा जांदा है। अज आपां इन्हां इतिहासक स्रोतां बारे गल्लबात करांगे जो कि हन पुरातत्व स्रोत अते इतिहासक समगरी। तो सारियां तो पहला गलबात करांगे पुरातत्व स्रोत। तो तुसी इत्थे देख रहे हो एक मंदिर दिखाई दे रहा है। तो बच्चों अज साडे देश दे विच बहुत सारे पुरातन मंदिर हैं, जिवें कि खुजराओ भुवनेश्वर कोणार्क आदि विखे हैं। तो बच्चे इन्हां मंदिरां दी रचना इन्हां दे उपर उकेरियां हुईयां मूर्तियां शब्द इन्हां दे विच बनाए हुए पुतले जां होर चीज़ां सानूं साडे इतिहास बारे बहुत ज़्यादा जानकारी दिंदे हन। इस तों सानूं पता लगता है कि उस समय दे लोकां दी सोच विरसा रहन सहन खान पीन ते उह किन्ने क विकसित सन। तां इह चीज़ां सानूं पुरातन मंदिरां तों पता लगदियां हन। इसे तरीके तुसी देख रहे हो शिलालेख, इस विच एक बल्द दी तस्वीर दिखाई गई है। इस तों अलावा इस विच कुछ अक्षर उकरे हुए हैं जिन्हां बारे हाले तक विस्तृत रूप विच साडे खगोल विज्ञानियों नूं जानकारी नहीं है, पर परंतु इस तों भी सानू बहुत कुछ देखण नूं मिलदा है अते सिखण नूं मिलदा है। इस तस्वीर विच तुसी बर्तन देख रहे हो, तां इन्हां बर्तनां तों सानू उन्हां लोकां दे खान पीन वो लोग किस तरह साडियां खान पीन दीआं वस्तां नूं संभाल के रखदे सन, किस तरह अनाज रख्या जांदा सी, की कुछ वो लोग खांदे सन। तां इन्हां बर्तनां तों भी सानूं बहुत ज़्यादा मुढ़ली जानकारी मिलदी है। इस तों अलावा तीसरी पिक्चर दे विच तुसी देख रहे हो कि सानूं कुछ गहने दिखाई दे रहे हन जो कि कुछ इस्त्रियां अते मर्दां दे गहने हैं। इस तों सानूं उन्हां दे सभ्याचार रहन सहन बारे पता लगता है, उन्हां लोकां दे की शौकीन सन। इस तों असी सब कुछ सानूं एक बयान कर रहे हैं। तां सामने देख रहे हो तुसी बच्चे तुहानूं दो सिक्के दिखाई दे रहे हैं। इस तों सानूं इह भी पता लगता है कि इह सिक्के उस टाइम जो जिस तरह अज साडे करंसी है नोट अते सिक्के वरते जांदे हन उस तरह उन्हां लोकां दे खजाने विच वी होया करदे सन। इस तों अलावा व्यापारियां कोल कुछ सीलां हुंदियां सन जदों जो कि उह खरीदण अते वेचण समें उन्हां नूं मोहर दी तरह वरत्या करदे सन जो कि उन्हां दी इक निशानी दे रूप विच अते उन्हां दी मलकीयत नूं दर्शाउंदा सी। तां इस तों वी उन्हां दे जिहड़ा विकसित होण दा ते उन्हां दे व्यापार करन दा ते उन्हां दे जिहड़े जो है अपने स्रोतां बारे सानू पता लगदा है। सो प्यारे बच्चों
सो प्यारे बच्चों, तुसी इस चित्र विच तीन इमारतां देख रहे हो। यह सारियां तो पहली इमारत खुजराहो मंदिर, दूसरी इमारत जामा मस्जिद, अति तीसरी इमारत लाल किला है। तो तुसी देख रहे हो कि यह इमारतां जो कि साडियां इतिहासक इमारतां हन, कलाकृति का एक अद्भुत नमूना हन। इस विच यह दस रही हैं कि उस समय के कारीगर किन्ने कुशल कारीगर सन। ते इस तो अलावा इन्हां इमारतां विच इतिहास दियां बहुत सारियां कहानियां दफन हैं। सो प्यारे बच्चो, इन्हां इमारतां तो सानू साडे इतिहास बारे बहुत ज्यादा जानकारी मिलती है। तो आओ हुण साहित्यिक स्रोतों बारे गलबात करिए। तो बच्चो, तुसी इत्थे सोच रहे होंगे कि हुण तक इमारतां, सिक्कियां, कलाकृतियां, बर्तना ते गहनियां आदि बारे पढ़िया, पर साहित्यिक स्रोत किस तरह होंगे होंगे? तो बच्चो, यह सारे साहित्यिक स्रोत लंबे समय की कहानी बयान करते हैं, जिस विच स्वै जीवनियां, जीवनियां, राजियां दे वर्तांत, दस्तावेज, धार्मिक पुस्तक आदि हैं। तो प्यारे बच्चो, इत्थे एक गल दसनी बनती है कि मध्यकालीन भारत विच कागज की कीमत बहुत घट सी। कागज बहुत सस्ता अते बहुत ज्यादा मात्रा विच पाया जांदा सी, जिस करके उस समय इन्हां रचनावां दा आगाज होया, जिस विच कुछ धार्मिक ग्रंथ, राजियां दे वृतांत जिवें कि तुहाडे सामने दिखाया ही जा रहा है, इन्हां चीजां बारे लिखिया गया, जो कि सानू इतिहास बारे बहुत कुछ दसते हैं। इस तो अलावा विदेशी यात्रियों ने मध्यकालीन भारत ते बहुत ज्यादा लेख लिखे, इन्हां तो सानू बहुत ज्यादा जानकारी मिलती है। शासकां विचकार होईयां संधियां, शासकां दी जीवन रेखा, उन्हां दा राज प्रबंध, उस समय दे समाजिक ते आर्थिक प्रणाली जो कि इन्हां लेखां दे विच समेटे हुए हैं। तो सारियां तो पहला इबन बतूता दी किताब उल रहीला, इस किताब दे विच मुहम्मद बिन तुगलक बारे लिखिया गया है। यह सानू साडे इतिहास बारे जानकारी दिंदी है। अलबरूनी ने भारत विच अपने ठहरन बारे लिखिया, उसने उस समय दियां सारियां उन्हां गल्लां बारे चानण पाया है जो कि साडे इतिहास नूं एक झरोखे विचों दिखाण दी उसकी एक कोशिश सी। इस तो बाद अब्दुल रजाक ने विजयनगर राज दी यात्रा बारे दस्या है, ते उसने इस विच राज दी मौजूदा स्थिति बारे एक लेख विच वर्णन किया है। तां इस तो बाद चित्रकारी, मध्यकालीन युग बारे आम जानकारी दे नाल नाल कला दा विकास, खास करके उस समय दी चित्रकारी बारे बहुत कुछ देखन नूं मिलदा है। जिवें कि तुसी स्क्रीन उपर चित्र देख रहे हो, इह चित्रकारी उस समय दे लोकां दे जीवन दे हर पहलू नूं दर्शा रही है। हर वर्ग बारे इस चित्रकारी द्वारा दस्या जा रहा है। यह चित्र आम तौर ते लोकां दे घरां विच, महलां विच, गुफावां विच जां होर पब्लिक स्थानां ते जिथे लोकां दा विचरण हुंदा सी उत्थे देखण नूं मिलदे हन। यह चित्र इतिहास दे बारे बहुत कुछ असीम जानकारी समेटे हुए हैं। तां चित्रकारी
ਅਤੇ ਸੰਗੀਤ ਤੋਂ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚਿੱਤਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ? ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਰਾਜਾ, ਇੱਕ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਤੇ ਕੁਝ ਸਾਈਡ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋਰ ਸੰਗੀਤਕਾਰ। ਜਰਾ ਸੋਚੋ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਰਾਜੇ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਜੀ ਬੱਚਿਓ, ਇਹ ਮੁਗਲ ਸ਼ਾਸਕ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁਗਲ ਸ਼ਾਸਕ ਅਕਬਰ ਦੇ ਸਮੇਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਤਾਨਸੇਨ। ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਮੱਧਕਾਲੀਨ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਬੱਚਿਓ ਆਓ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਕੁਛ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਪੁੱਛੀਏ ਤਾਂ ਜੋ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹੈ। ਤਾਂ ਚਲੋ ਜਰਾ ਦੱਸੋ, ਵੈਦਿਕ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਾਂ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ ਬੱਚੇ, ਸੋਚੋ ਤੇ ਉੱਤਰ ਦਿਓ। ਚਲੋ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਤਾਂ ਇਸਦਾ ਸਹੀ ਉੱਤਰ ਹੈ ਆਰਿਆ ਵਰਤ। ਵੈਦਿਕ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ? ਆਰਿਆ ਵਰਤ। ਚਲੋ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਹੈ, ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸਦਾ ਠੀਕ ਉੱਤਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਭਾਰਤੀ ਉਪ ਮਹਾਂਦੀਪ ਨੂੰ ਪੂਰਵ ਕਾਲ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ? ਚਲੋ ਇਸ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਦਾ ਉੱਤਰ ਦਿਓ। ਜੀ ਹਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ, ਇਸ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਕਿਸ ਨਾਮ ਨਾਲ ਜਾਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਬੱਚੇ? ਭਾਰਤ ਵਰਸ਼। ਤਾਂ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ, ਰਾਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੀ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ? ਚਲੋ ਦੱਸੋ ਬਈ, ਰਾਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੀ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ? ਹਿੰਦੂ। ਠੀਕ ਉੱਤਰ ਬੱਚੇ, ਰਾਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਅਗਲੇ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋ? ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ, ਯੂਨਾਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੀ ਨਾਂ ਦਿੱਤਾ? ਹਾਂਜੀ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਬੱਚੇ। ਯੂਨਾਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੀ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ, ਯੂਨਾਨੀਆਂ ਨੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਇੰਡਸ ਕਿਹਾ। ਕੀ ਕਿਹਾ? ਇੰਡਸ। ਕਿਹੜੀ ਸਦੀ ਨੂੰ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਸਦੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕੇ ਹੋ, ਕਿਹੜੀ ਸਦੀ ਨੂੰ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਸਦੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਜਰਾ ਦੱਸੋ, ਕਿਹੜੀ ਸਦੀ ਨੂੰ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਸਦੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ? ਜੀ ਹਾਂ, 8ਵੀਂ ਸਦੀ ਨੂੰ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਸਦੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦੱਸ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, 8ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਸਮਾਜਿਕ, ਰਾਜਨੀਤਿਕ, ਅਰਥ ਵਿਵਸਥਾ, ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਅਤੇ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਸੋ 8ਵੀਂ ਸਦੀ ਨੂੰ ਪਰਿਵਰਤਨ ਦੀ ਸਦੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਹੋਰ, ਅਕਬਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ। ਹੁਣੇ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਉੱਤੇ ਤਸਵੀਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖਿਆ ਸੀ। ਤਾਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜਾ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਮੌਜੂਦ ਸੀ? ਤਾਨਸੇਨ। ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਬੱਚਿਓ, ਅਕਬਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਸੀ? ਤਾਨਸੇਨ। ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸਰੋਤ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? ਹਾਂਜੀ ਬੱਚਿਓ, ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸਰੋਤ ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? ਜਰਾ ਦੱਸੋ, ਕਿੰਨੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ? ਦੋ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ, ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਟੇ ਹਾਂ, ਪੁਰਾਤੱਤਵ ਤੇ ਸਾਹਿਤਿਕ। ਪੁਰਾਤੱਤਵ ਤੇ ਸਾਹਿਤਿਕ ਦੋ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਸਰੋਤ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਇਤਿਹਾਸਕਾਰਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਯੁੱਗਾਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਹੈ?
रसोई। इतिहास करा ने भारतीय इतिहास नू किन्ने युगां विच वंडिया है? तां इतिहासकारां ने भारतीय इतिहास नू तीन युगां विच वंडिया है। नंबर एक प्राचीन युग, नंबर दो मध्यकालीन युग, ते नंबर तीन आधुनिक युग। ह्यूनसांग दी यात्रा तो बाद भारत नू किस नाम नाल जानिया जान लगा? प्यारे बच्चो दसो, ह्यूनसांग दी यात्रा तो बाद भारत नू किस नाम नाल जानिया जान लग्या? दसो बई, तुसी सारा कुछ पढ़ चुके हो। हाँ, ह्यूनसांग दी यात्रा तो बाद भारत नू इंटू नाम नाल जानिया गया। तो प्यारे बच्चो, इसनू याद रखना है कि ह्यूनसांग दी यात्रा तो बाद भारत नू इंटू नाम नाल जानिया गया। हाँ, यह है तुहाडा अगला प्रश्न। भारतीय उप महाद्वीप विच कुल किन्ने देश सन? तो दसो बई, भारतीय उप महाद्वीप विच कुल किन्ने देश सन? छे। बच्चो, की तुसी इन्हां दे नाम दस सकदे हो? भारतीय उप महाद्वीप विच कुल किन्ने देश सन? चलो मैं एक बार तो फिर तुहानू इन्हां देशां दे नाम याद रखदा हाँ, दसदा हाँ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बंगलादेश, अते भारत शामिल सन। एक बार फिर तो दोहरा दिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान, बंगलादेश, अते भारत शामिल सन। सो प्यारे बच्चों, हुण तुसी पाठ भारत अते संसार कदों किथे अते किवें इस बारे पूर्ण रूप विच जानकारी हासिल कर चुके हो। उम्मीद करते हाँ कि तुसी अपने सालाना इम्तिहानां विच बहुत वधिया प्रदर्शन करोगे अते चंगे नंबरां ते पास होवोगे। सो धन्नवाद एक बार फिर तो। मैं कमलजीत सिंह, सरकारी हाई स्कूल मधीर, श्री मुक्तसर साहिब। धन्यवाद बेटे।